कॉफरॉल कफ सिरप, इसमें डाइफेनाइलहाइड्रामाइन 14.08 mg पर 5 ml और अमोनियम क्लोराइड 138 mg पर 5 ml और सोडियम सिट्रेट 57.03 mg पर 5 ml की मात्रा में होता है। इसे कफ के ट्रीटमेंट में प्रयोग करते हैं। डाइफेनाइलहाइड्रामाइन एंटी एलर्जिक ड्रग है। ये एलर्जिक सिम्टम जैसे कि रेनी नोज, वाटरी आइज और स्टिंगिंग में रिलीफ देता है। अमोनियम क्लोराइड एक्सपेक्टोरेंट है जो म्यूकस की स्टिकनेस को कम करता है और विंड पाइप से बाहर निकालता है। सोडियम सिट्रेट म्यूकोलाइटिक ड्रग है जो कफ को थीन और लूज करता है और कफ को इजीली रिमूव करता है। इसे डॉक्टर के बताए अनुसार डोज में और ड्यूरेशन तक ले। इसे लेने से पहले बॉटल को अच्छे से सेक कर ले। इसे खाने के साथ या खाने के बाद कभी भी ले सकते हैं, लेकिन एक फिक्स टाइम पर ही। थैंक यू।